السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وممن خلقنا امه يهدون بالحق وبه يعدلون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم صدر اجلاس، علماء کرام، حاضرین مجلس، اسلامی بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، حمد و صلات کے بعد سورۃ الاعراف کی ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، جس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے اس بات کا تذکرہ کیا کہ ہم نے جب سے لوگوں کو پیدا کیا، جب سے انسانوں کا وجود ہے، تب سے انسانوں کی جماعت اور انسانی قبیلوں کے درمیان ایک ایسی جماعت، ایک ایسی امت، ایک ایسا گروہ رہا ہے جو مسلسل حق پر باقی رہا، جو ہمیشہ ہدایت کے راستے پر قائم رہا، جس نے کبھی بھی اللہ کا راستہ نہیں چھوڑا، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر اب تک اور قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا کہ حق والے، اہل حق، صراط مستقیم والے، قرآن و حدیث پر چلنے والے، اللہ کی باتوں کے مطابق زندگی گزارنے والے، صحیح راستے اور صحیح سمت کا رخ کرنے والے، یہ گروہ، یہ جماعت اور یہ مسلک اور اس پر چلنے والے ہمیشہ ہمیشہ لوگ رہیں گے. ہاں، جب یہ لوگ ختم ہو جائیں گے تو پھر قیامت آ جائے گی. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، لا تقوم الساعه حتى يقال في الارض الله الله، قیامت اس وقت تک نہیں آ سکتی جب تک کہ زمین پر کوئی ایک بندہ بھی اللہ کا نام لینے والا ہے. جب تک اللہ کا نام لینے والا ہے دنیا میں کوئی ایک بندہ بھی، تب تک قیامت نہیں آئے گی. کیا پتہ چلا قیامت برے لوگوں پر آئے گی. اور یہ سلسلہ جب تک جاری ہے تب تک ایک گروہ، ایک جماعت ہمیشہ جو حق کے راستے پر چلتی ہے وہ قائم رہے گی، وہ دائم رہے گی. یہ ہمیشہ سے دستور رہا ہے، قانون رہا ہے. تاریخ اہل حدیث کا جو یہ عنوان ہے، اس حوالے سے چند بنیادی باتیں میں آپ کی خدمت میں رکھوں گا. سب سے پہلی بات، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے گئے تو آپ نے دنیا سے جاتے ہوئے ہمارے لیے دو چیزیں چھوڑی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترکت فیکم امرین، میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی، لن تضلوا بعدی ما تمسکتم بهما، میرے بعد جب تک ان کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے، ہرگز راستے سے نہیں بھٹکو گے. وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ و سنتی، ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے میری سنت، یعنی قرآن و حدیث کو اس دنیا کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے اور آپ نے اپنی امت کو یہ پیغام دیا، جب تک ان دونوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے تب تک گمراہی تمہارے درمیان نہیں آئے گی. اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان، آپ کی یہ بات، آپ کی یہ حدیث اپنی جگہ پر 100% بالکل سچ رہی کہ جب تک لوگ حق پر، قرآن پر، حدیث پر باقی رہے، کوئی اور طرح کے لوگ اس جماعت کے اندر اور اس امت کے اندر شامل نہیں ہو سکے. لیکن جب لوگوں نے قرآن و حدیث کو چھوڑا،
कुरान और हदीस को सही तरीके से लेने की कोशिश नहीं की, मनमानी किया, राय और ख्याल पर अमल किया, अपनी मर्जी के मुताबिक कुरान और हदीस के दलाइल से मसले निकाले, तो फिर ऐसी सूरत में गिरोह बंदियां हुई, फिरके पैदा हुए और कई एक फिरके दुनिया के अंदर वजूद में आ गए। ये पहली बात। दूसरी बात इस हवाले से ये है कि मजहब इस्लाम के अंदर जो तालीमात हैं, जितनी भी बातें हैं, वो सारी बातें सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, बल्कि कुरान की और हदीस की एक एक बात ये पूरी दुनिया के इंसानों के लिए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ हमारे नबी नहीं हैं, बल्कि वो यहूदियों के भी नबी हैं, वो ईसाइयों के भी नबी हैं, वो हिंदुओं के भी नबी हैं, वो मजूसियों के भी नबी हैं। दुनिया में जितने धर्म, जितने मजाहिब हैं, सारे मजाहिब के लोगों के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया के अंदर भेजा गया। इसीलिए आपने एक हदीस के अंदर बयान किया कि मेरी एक खसूसियत यह है कि पहले ज़माने में वकान नबी युबअसु इला कौमिही खासा, पहले के अंबिया और रसूल किसी खास इलाके, कौम और बस्ती के लिए भेजे जाते थे, वो बुइस्तु इलन्नासि काफ्फा, और मुझे पूरी दुनिया के इंसानों के लिए भेजा गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक जगह फरमाया, या अय्युहन नास कद जाअकुमुर रसूल बिल हक मिन रब्बिकुम, ऐ लोगो तुम्हारे पास रसूल आ गए हैं तुम्हारे रब की जानिब से हक और सच्ची बात लेकर के, लिहाजा इनकी बात को कबूल कर लो, फआमिनू ईमान ले आओ, खैरल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। तो दूसरी बात इस हवाले से ये है कि इस्लाम की जितनी भी तालीमात हैं, ये तमाम तर तालीमात पूरी दुनिया के इंसानों के लिए। इसीलिए उम्मत मुहम्मदिया की दो किस्में हैं, एक उम्मत दावत और एक उम्मत इजाबत। उम्मत दावत यानी वो लोग जिनको दावत देना है अभी, जिनको दावत यानी दूसरे धर्म के लोग, और उम्मत इजाबत यानी वो लोग जिन्होंने इस्लाम की दावत को कबूल कर लिया है, उसे उम्मत मुहम्मदिया कहा जाता है। उम्मत मुहम्मदिया की बुनियादी तौर पर दो किस्में, एक उम्मत दावत जिसमें तमाम लोग शामिल हैं, और एक उम्मत इजाबत यानी जिन्होंने इस्लाम की दावत को कबूल कर लिया है। तीसरी बात, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से गए, आपने दुनिया से जाते हुए इस बात की तरफ भी इशारा किया कि मेरी उम्मत में फ़िरके होंगे, मेरी उम्मत जमातों में बटेगी, मेरी उम्मत मुख्तलिफ गिरोहों में बट जाएगी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए यहूदियों की और ईसाइयों की मिसाल पेश की। आपने फरमाया बनी इसराइल में से यहूदी कितने फ़िरकों में तकसीम हुए, यहूदियों के यहाँ कितने फ़िरके हुए बोलिए, कितने, 71। यहूदियों के यहाँ 71 फ़िरके हुए, ईसाइयों के यहाँ 72 फ़िरके हुए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ستفترق امتي على 73 فرقه, आपने फरमाया मेरी उम्मत 73 फिरकों में तकसीम हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि यहूदियों की तरह, इसलिए कि ईसाइयों की तरह, ये जैसा यहूदियों ने किया ये भी करेंगे, जैसा ईसाइयों ने किया ये भी करेंगे। لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ حَتَّى لَوْ دَخَلُوا فِي جُحْرِ ضَبٍّ لَدَخَلْتُمُوهُ, आपने फरमाया मेरे बाद तुम लोग यहूदियों की, ईसाइयों की इत्तबा करोगे, ज़रूर इत्तबा करोगे, वो जैसा रास्ता इख्तियार किया उन्होंने वैसा रास्ता तुम भी इख्तियार करोगे। अगर वो एक बालिश्त चलेंगे तुम भी एक बालिश्त चलोगे, वो एक गज आगे बढ़ेंगे तुम भी उनके पीछे पीछे चलोगे, यहाँ तक कि अगर वो लोग जब के एक जानवर है उसके सुराख में दाखिल हो जाए तो तुम भी उसके सुराख में दाखिल हो जाओगे। जब उम्मत ने, उम्मत मुहम्मदिया ने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाने वालों ने और आपकी दावत कबूल करने वालों ने जब यहूदियों का तरीक़ा इख्तियार किया, ईसाइयों का तरीक़ा इख्तियार किया, तो इस उम्मत के अंदर गिरोह बंदियां शुरू हो गई, इस उम्मत के अंदर गिरोह बंदियां शुरू हो गईं, और कहीं कोई फ़िरका वजूद में आया, कहीं कोई फ़िरका वजूद में आया, और कहीं कोई फ़िरका वजूद में आया। आपने फरमाया मेरी उम्मत के 73 फ़िरके बनेंगे, कुल्लुहुम फिन्नार, सब के सब जहन्नम में है, इल्ला वाहिदा, सिवाय एक के। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया मन हो,
ये कौन लोग हैं कि 73 फ़िरक़ों में से जिस फ़िरक़े को नजात मिलने वाली, आपने सीधा सीधा आपने फरमान जारी किया, मा अना अलैहि व असहाबी, ये वो लोग होंगे जो उस तरीक़े पर रहेंगे जिस पर आज मैं हूँ और मेरे सहाबा हैं। जो मेरे रास्ते पर रहेगा, जो मेरे सहाबा के रास्ते पर रहेगा, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसे लोग ही नजात पाने वाले हैं और ऐसी ही जमात को अल्लाह के यहाँ कामयाबी मिलने वाली है और यही सुरखरू और कामरान होने वाली है। ये तीसरी बात। चौथी बात, अभी जमात का जिसका तस्करा हुआ कि 73 फ़िरक़ों में से एक जमात ये जहन्नम में नहीं जाएगी, इसी को कामयाबी मिलने वाली है, ये जमात है कौन सी, ये जमात कौन सी है? तो ये जमात अलग अलग ज़मानों में अलग अलग नामों से इसे जाना जाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे ताइफ़े मंसूरा कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे नाजिया कहा है। ये वो जमात है जो नजात पाने वाली है। अब ये जो ताइफ़े मंसूरा है इसका तारुफ क्या है? इसे मुख्तलिफ नामों से जाना जाता है, अहले सुन्नत वल जमात, फ़िरक़े नाजिया, ताइफ़े मंसूरा, या ऐसे ही अहले हदीस और दीगर नामों से जाना जाता है। लेकिन चूंकि हमारा मौजू अहले हदीस के नाम से है, इसलिए हम अहले हदीस का तारुफ पेश करेंगे। अहले हदीस, अहल एक लफ्ज़ है, हदीस एक लफ्ज़ है। अहल का मतलब होता है वाला, अहल का मतलब होता है वाला। आपकी फैमिली को भी अहल कहा जाता है, आपकी बीवी को भी आपके लिए अहल कहा जाता है, क्योंकि वो आपकी है, आपके बच्चे आपके हैं, आपके माँ बाप आपके हैं, आपके दीगर और रिश्तेदार आपके हैं। इसीलिए ख़ानदान को, इसीलिए जो एक फैमिली होती है उसको अरबी जबान में अहल कहा जाता है, और अहल का एक मतलब होता है वाला। हदीस का मतलब हदीस, हदीस का मतलब हदीस। लेकिन हदीस में कुरान भी शामिल है और हदीस में हदीस भी शामिल है। हदीस में कुरान, हदीस कुरान को भी कहा जाता है, और हदीस प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को भी हदीस कहा जाता है। दलील क्या है? अल्लाह ने फरमाया, फबिअय्यि हदीसिन बादहु युमिनून, किस कौन सी हदीस, इसके बाद ये लोग कौन सी बात पर ईमान लाएंगे। या हदीस से मुराद कुरान है। अल्लाह ने एक जगह कहा सूरतुल ज़ुमर में, अल्लाहु नज़्ज़ला अहसनल हदीस, अल्लाह ने सबसे बेहतरीन हदीस नाजिल किया। क्या अल्लाह ने नाजिल किया है? कुरान। कुरान अल्लाह ने नाजिल किया, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान भी उतरा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हदीस भी उतरी है। इसीलिए अल्लाह ने कहा सूरतुल नज्म में, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, दीन के मामले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, जो कहते हैं वो वही की रोशनी में कहते हैं, चाहे वो कुरान हो या हदीस हो। तो अहले हदीस का मतलब वो लोग जो कुरान को मानने वाले, वो लोग जो हदीस को मानने वाले हैं। कुरान को भी हदीस कहा जाता है, और हदीस को हदीस हम जानते हैं कि कहते हैं, और हदीस कहते हैं किसको, जो एक टर्म है, जो एक इस्तिलाह है कुरान के मुकाबले में जिसको बोला जाता है, हदीस कहते हैं जिसकी निस्बत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की जाए, चाहे वह आपकी बात हो या आपका अमल हो या आपकी तकरीर हो। अगली बात इस हवाले से ये है, जैसा कि मैंने जिक्र कर दिया कि मुख्तलिफ नामों से जाना जाता है इस जमात को, अहले हदीस, फ़िरक़े नाजिया, ताइफ़े मंसूरा, अहले सुन्नत वल जमात, या और दीगर दूसरे जो है मुल्कों में और दीगर दूसरे नामों से जाना जाता है। नाम रखने की वजह क्या है? ये नाम रखने की वजह क्या, बहुत सारे लोग जो हमारे आगे की बातों में, एक बात ये भी है कि बहुत से लोग इस पर एतराज़ करते हैं, अहले हदीस पर इस मसलक पर एतराज़ करते हैं और कहते हैं कि ये नया नाम है, पहले ये नाम नहीं था। और बाज़ लोग तो ये भी कहते हैं कि हमारा नाम अल्लाह ने मुसलमान रखा है तो ख़ुद को मुसलमान कहो, ये अहले हदीस कहने की, फ़ला कहने की, फ़ला कहने की क्या ज़रूरत। बहुत से ऐसे न्यूट्रल लोग आते हैं, ये दरअसल अपने आप में एक फ़िरका है, अपने आप में एक जमात है, अपने आप में ये ऐसे लोग हैं जो आपको डायरेक्ट नहीं बल्कि इनडायरेक्ट कुरान और हदीस से दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह ने कहा है, आपकी बात दुरुस्त है, हुवा समाकुमुल मुस्लिमीन, अल्लाह ने आपका नाम मुसलमान रखा, अल्लाह ने आपका नाम मुसलमान रखा है, लेकिन आप कौन से मुसलमान? आप हैं मुसलमान, लेकिन कौन से मुसलमान? इन 73 फ़िरक़ों में से कौन से हैं आप? इन 73 जमातों में से किस जमात से आपका? ये सारे लोग अपने आप को मुसलमान कहते हैं, चलो ये भी छोड़ो, सहाबे किराम सबके सब मुसलमान थे, एक नंबर के मुसलमान थे, लेकिन उनमें कोई मुहाजरीन है,
उनमें कोई अंसार है, किसी को अल्लाह ने किसी और नाम से जिक्र किया, किसी को अल्लाह ने किसी और नाम से जिक्र किया, वहां भी नाम है। और आप देखें ऐसे ही और दीगर, जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को अलग अलग इलाकों में रवाना किया तो किसी को इबादल्लाह कहा, कहीं माशरल मुहाजिरीन कहा, कहीं माशरल अंसार कहा, कहीं माशरल मुस्लिमीन कहा, अलग अलग नामों से आपने याद किया। तो अगर आप ये कहेंगे कि अहले हदीस नाम रखने की जरूरत नहीं है, ये नाम रखने की जरूरत नहीं है, तो अगला सवाल ये आएगा कि भाई ये मुसलमान जिसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मेरी उम्मत 73 जमातों में तकसीम हो जाएगी, तो आपका ताल्लुक किस जमात से है? तो पहचान के लिए, शनाख्त के लिए, इंट्रोडक्शन के लिए, तारुफ के लिए, अपनी आइडेंटिटी के लिए आपको एक नाम रखना पड़ेगा। और ये नाम कौन सा है? कहीं अहले सुन्नत वल जमात है, कहीं अहले हदीस है, कहीं ताइफ़े मंसूरा है। अच्छा, इसकी ज़रूरत एक ज़माने तक नहीं थी। सहाबे किराम सबके सब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले थे, सबके सब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले। ये सिलसिला अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में भी चला, ये सिलसिला उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में भी चला, ये सिलसिला उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने के शुरू के 6 साल भी चला। लेकिन फिर एक यहूदी बंदा मुसलमान होता, अब्दुल्ला बिन सबा उसका नाम, वो मुसलमान हुआ, इस्लाम का लिबास पहना लेकिन अंदर से वो यहूदी ही रहा। उसने साजिश करना शुरू किया, पहले मदीने गया, मदीने के बाद यमन गया, यमन के बाद मिस्र गया, मिस्र में उसको अपने ख्याल के कुछ लोग मिल गए जहां से उसने साजिशें करना शुरू किया। और सबसे पहला शोशा ये छोड़ा कि ये कैसे मुसलमान हैं जो ये अकीदा रखते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा दुनिया के अंदर आएंगे और अपने नबी के बारे में कहते हैं कि इनका इंतकाल हो चुका है। अगर ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में दोबारा आएंगे तो बदरजे औला हमारे प्यारे नबी भी दोबारा दुनिया के अंदर आएंगे। ये पहला शोशा छोड़ा। और जाहिर सी बात है ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम सबसे ऊंचा, तमाम लोगों में सबसे अजीम है, आप ईसा अलैहिस्सलाम से भी अजीम हैं। इस बंदे ने इसी चीज को सामने रख करके मुसलमानों के दरमियान गिरोहबंदी करना शुरू किया और कहा ये मुसलमान सही मानों में नहीं है, या तो इन्हें ईसा के दोबारा दुनिया में आने का अकीदा ख़त्म करना चाहिए, या ये मानना चाहिए कि ईसा अगर आएंगे तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आएंगे। इस ख्याल के हामिल कुछ लोग उसने पैदा कर लिए और मिस्र से ये फितना शुरू हुआ। ये लोग धीरे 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 बढ़े और नतीजा ये हुआ कि मदीना में ये लोग पहुंचे, उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु का घर घेर लिया, सबाई जिनको कहा जाता है, और उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कई दिनों तक भूखा प्यासा रख करके इनको उनके घर में शहीद कर दिया गया। यहां से दरअसल फितने का आगाज हुआ। ये फितना आगे बढ़ा, शिया वजूद में आए। हजरत मुआविया, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हुमा दोनों सहाबी हैं, दोनों के बराबर पूरी दुनिया के नेक लोग मिलकर के नहीं पहुंच सकते, लेकिन आपस में एक इख्तिलाफ की वजह से दोनों के दरमियान लड़ाई हुई। और जब लड़ाई की नौबत आई, एक दिन ऐसा आया कि हम सुलह कर लेते हैं, सुलह के लिए मायार किसको बनाएंगे? अल्लाह की किताब को, अल्लाह की किताब को मायार बनाया जाने लगा। लेकिन पीछे से इन्हीं गिरोहों में से एक गिरोह ने तीर चलाया और नतीजा ये हुआ जो सुलह होने वाली थी वो सुलह न हुई, और नतीजे में जंगे सिफीन पेश आ गई और जिसके नतीजे में बहुत सारे सहाबा और मुसलमान शहीद कर दिए गए। यही से शिया वजूद में आए जो अली रजी अल्लाह अन्हु के मानने वाले, यही से खवारिज वजूद में आए जो अली रजी अल्लाह अन्हु का इनकार करने वाले, और ये सिलसिला बढ़ा आगे मुतज़िला, जहमिया, मातुरीदिया और एक से बढ़कर के एक अकीदे के हामिल फिरके वजूद में आए। तो सवाल ये उठा कि ये भी मुसलमान, ये भी अल्लाह का नाम लेने वाला, ये भी अल्लाह का नाम लेने वाला, ये भी कुरान का हवाला देने वाला, ये भी कुरान का हवाला देने वाला, तो सच्चा कौन है, दुरुस्त कौन है, ये किस नाम से याद किया जाएगा, इसको किस नाम से याद करेंगे? तो सहाबे किराम के मनहज पर जो लोग थे उन्होंने अपना नाम अहले हदीस का इंतखाब किया, अहले सुन्नत का इंतखाब किया, ताइफ़े मंसूरा का इंतखाब किया। और वो हदीस जिस हदीस के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तज़ालु ताइफ़तुन मिन उम्मती ज़ाहिरीन अला अल-हक़ ला यदुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम हत्ता यातिया अमरुल्लाहि वहुम कज़ालिक, आपने फरमाया
मेरी उम्मत की एक जमात मुसलसल लगातार कंटिन्यू हमेशा हर दौर हर जमाने में हक पर बाकी रहेगी। उनको रुस्वा करने वाला उनको नुकसान नहीं पहुंचा सकता यहां तक कि कयामत कायम हो जाए और ये हक पर बाकी रहने वाले लोग रहेंगे। जो सहाबा के मनहज पर थे उन्होंने अपना अलग नाम रख लिया और जो सहाबा के मनहज से अलग हट गए उनको कहीं मुर्जिया कहा गया, कहीं मातुरिजिया कहा गया, कहीं जामिया कहा गया, कहीं अशायरा कहा गया, कहीं उन्हें खवारिश कहा गया, कहीं रवाफिज कहा गया, कहीं शिया कहा गया, कहीं इसनाशरिया कहा गया, कहीं कोई और नाम से उनको याद किया गया। तो मेरे भाइयों, तमीज के लिए, मुमताज करने के लिए, आपकी पहचान के लिए, आप मुसलमान हैं ठीक है, लेकिन कौन से वाले मुसलमान हैं? शिया मुसलमान हैं, शिया भी अपने आप को मुसलमान कहते हैं। कौन से वाले मुसलमान हैं? खारिजी मुसलमान हैं, वो भी अपने आप को मुसलमान कहते हैं। कौन से आप मुसलमान हैं? इसकी पहचान के लिए आपको एक टाइटल लगाना पड़ेगा। आप किसी मुंबई में, आप किसी महाराष्ट्र में, एक नाम के कई एक बच्चे होते हैं। आप हॉस्पिटल जाओ, आप स्कूल जाओ, आप क्लिनिक जाओ, आप कहीं कोई कार्ड बनवाने जाओ, आपका नाम पूछने से पहले आपका सरनेम पूछा जाता है। भाई आपका नाम अब्दुल्ला है, कौन से अब्दुल्ला? खान अब्दुल्ला, शेख अब्दुल्ला, अंसारी अब्दुल्ला, फलाने अब्दुल्ला, ये अब्दुल्ला, कौन से वाले आप अब्दुल्ला हैं? कैसे पहचान होगी? पुराने जमाने में नामों की पहचान बेटे के साथ बाप का नाम लगाया जाता था, तब भी पहचान ना हो दादा का नाम लगाया जाता था, तब भी पहचान ना हो पर दादा का नाम, फिर भी पहचान ना हो कबीले का तारुफ, फिर भी पहचान ना हो खानदान का तारुफ, ये सारी चीजें थी। आज जैसे जैसे जमाना बदला सरनेम पहचान का एक जरिया बन गया। तो आप मजहब पर चलने वाले हैं, दीन पर चलने वाले हैं, मुसलमान अपने आप को कहते हैं, लेकिन इस मुसलमान के 73 जमातों में से कौन सी जमात से आपका ताल्लुक है? तो हाँ, मैं अहले हदीस हूं और मैं इस जमात से ताल्लुक रखता हूं। अच्छा, यहां पर एक और बात यह है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि अहले हदीस अभी जल्दी की पैदावार है, जल्दी की पैदावार। तो अगला सवाल हमारा इसमें है कि अहले हदीस का वजूद कब से है, अहले हदीस का वजूद कब से है? तो इसके लिए हम कई चीजों का सहारा लेंगे। सबसे पहली बात, सबसे जो उसूली बात है कि किसी भी चीज के बारे में जानने के लिए आपको यह नहीं देखना है कि उसकी शाख कैसी है, बल्कि उसकी बुनियाद को आप देखेंगे, यानी फरा को नहीं देखेंगे, असल को देखेंगे, टहनियों को नहीं उसकी जड़ को देखेंगे। आज इस जमाने में ये जमात क्या है कैसी, छोड़िए इस मसलक, इस जमात की असल क्या है, इसकी बुनियाद क्या है, इसका बेस क्या है, इसकी जड़ कहां से। जैसे मिसाल के तौर पर 1947 से पहले पाकिस्तान नाम का मुल्क नहीं था, पाकिस्तान नाम का मुल्क नहीं था। 1970-71 से पहले बांग्लादेश नाम का मुल्क नहीं था, लेकिन उसका वजूद था कि नहीं था, बताइए आप। पाकिस्तान आज जिस एरिया को बोला जाता है वो जमीन पहले थी कि नहीं थी कि 1947 में अल्लाह ने उभार दिया, चलो यहां जमा हो जाओ तुम, वो जमीन पहले भी थी, नाम पड़ा उसका 15 अगस्त 1947 के बाद से। बांग्लादेश पहले भी था लेकिन उसका नाम पड़ा उस जंग के बाद 1970-71 के बाद। ये मुल्क की बात हो गई। शहर का नाम आप ले लें, सूबे का नाम आप ले लें, आपकी इसी इंडिया में एक सूबा है जिसे तेलंगाना कहा जाता है, जिसे तेलंगाना कहा जाता है, पहले वो आंध्र प्रदेश का हिस्सा था। 2013 या 14 में आंध्र प्रदेश में दो सूबे दो स्टेट कर दिए गए, एक तेलंगाना जिसके अंदर हैदराबाद जैसे बड़े शहर आते हैं और एक आंध्र प्रदेश जिसके अंदर विजयवाड़ा जैसे शहर आते हैं, ये दो अलग अलग स्टेट बना दिया गया। तो क्या आप कहेंगे 2013-14 से पहले तेलंगाना नाम की सरजमीन थी ही नहीं? नाम नहीं था लेकिन उसकी जमीन थी। आपकी यही मुंबई है, बूढ़े लोग जो बहुत पहले बंबई आए हों क्या कहते थे, बॉम्बे, बॉम्बे, इसको BOMBAY इस तरह लिखा जाता था, आज क्या लिखा जाता है, MUMBAI, मुंबई। तो क्या आप बोलेंगे कि मुंबई जो है ये नाम जब से चेंज हुआ तब से, इसका नाम नहीं था भाई, पहले पहले भी था ये लेकिन दूसरा नाम था। मिसाल के तौर पर एक लड़का है उसका नाम पहले कुछ गलत था उसका नाम, 10 साल का हो गया, किसी ने बताया कि आपके बच्चे का नाम गलत है, तो उसने नाम चेंज कर दिया। तो अब आप उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या लिखेंगे कि 26 जनवरी 2024,
आज नाम उसका चेंज हुआ, हालांकि आज वो 10 साल का है, आज वो 10 साल का है। तो क्या आप ये फैसला करेंगे नहीं वो आज पैदा हुआ है चूंकि आज उसका नाम रखा गया है? नहीं। ऐसे ही जमातों में भी ये देखा जाएगा, कोई भी जमात जो अपने आप को कुरान और हदीस पर चलने का दावा करती है इसका वजूद कब से है? नाम के पीछे मत पड़े, नाम कोई भी हो सकता है, तारुफ के लिए, इंट्रोडक्शन के लिए नाम। देखिए आज हमारे जमाने में एक फिरका ऐसा है जो कब्रों की इबादत करता है, जो कब्रों पर सजदा करता है, लेकिन अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं। तो क्या मान लेंगे वही अहले सुन्नत वल जमात जो सहाबा के जमाने में थे, ताबईन के जमाने में थे? नहीं, नामों से नहीं फर्क पड़ता, चीजों से फर्क पड़ता है कि इसकी बेस, इसकी असल और इसकी बुनियाद क्या है, ये कहां से आए। अब आप देखेंगे जब इसको और अहले हदीस जमात का, जब आप इसकी बुनियादी चीजें देखेंगे, इसकी तालीमात देखेंगे, इसका मनहज देखेंगे, इसकी खसूसियात देखेंगे, इसकी तालीमात देखेंगे, तो आपको मिलेगा कि ये वो मसलक है जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी था, बाद के ज़माने में भी रहा। इसके अलावा आप देवबंदी फ़िरका, जिसमें देवबंदी बरेलवी हनफियों में, और ऐसी शाफई और मालिकी हम्बली और दीगर बड़े बड़े फ़िरक़े, बड़ी बड़ी जमातें, ये कब वजूद में आए? इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह 80 हिजरी में पैदा होते, 80 हिजरी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के 70 साल के बाद पैदा हो रहे हैं, 80 हिजरी में पैदा हुए, 150 हिजरी में इंतकाल हुआ। इमाम मालिक रहमतुल्लाह 93 हिजरी में पैदा हुए, 179 में इंतकाल हुआ। इमाम शाफई 150 में पैदा हुए, 204 में इंतकाल हुआ। इमाम अहमद बिन हम्बल 164 में पैदा हुए, 241 में इंतकाल हुआ। ये सब बात के हैं। तो हम्बली का, मालिकी का, शाफई का, हनफी का 80 से पहले कोई वजूद ही नहीं है। ये अपने आप को हक वाला कहें तो बड़ी अजीब गरीब बात है। और याद रहे यहाँ एक बात, यहाँ एक और बात का तस्करा करूँ मैं कि अहले हदीस ये फिरका नहीं है, अहले हदीस ये फिरका नहीं है, अहले हदीस मसलक है। इसके अलावा दुनिया में जो जमातें भी वो सब फिरका है। नहीं समझ में आएगा? मसलक और फिरके में फर्क क्या है? मसलक कहते हैं वो लोग जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में थे उन्हीं का तरीका इख्तियार। मिसाल के तौर पर सहाबे किराम किस पर थे? मसलक पर। मसलक पर ये सहाबे किराम की जिंदगी आगे बढ़ी, 30 हिजरी के बाद फिरके वजूद में आए, तो किससे कटे? सहाबा से कटे। तो जो कटा वो फिरका, जो असल है वो फिरका नहीं होगा, जो असल है वो फिरका। मिसाल के तौर पर एक पेड़ है, पेड़, पेड़ की बुनियाद, बुनियाद अपनी जगह सालिम है, लेकिन उससे यहां गया, यहां गया, यहां गया, यहां गया, ये सब अलग हैं, उसको आप कुछ और नाम दीजिए, लेकिन ये जो बेस है, जो बुनियाद है, ये मसलक है। अहले हदीस फिरका नहीं है। क्यों? इसलिए कि फिरका वजूद में आता है, फिरका बाद में पैदा होने वाली जमात को कहते हैं, और मसलक उसको कहते हैं जो पहले से मौजूद हो। अहले हदीस पहले से, कब से? जब से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी और रसूल बनाया गया तब से। और ये फिरके, ये बाद में जमाने के गुजरने के साथ साथ जब तकलीद आई, दूसरे और तरीके आए, तो ये सारी चीज़ें मुआशरे के अंदर पैदा हुई। अच्छा एक और बात बताऊँ, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफई और इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह, ये चारों के चारों भी अहले हदीस थे, ये चारों के चारों भी अहले हदीस थे। इनका ताल्लुक भी ताइफ़े मंसूरा से, इनका ताल्लुक उसी जमात से है जिसे अहले सुन्नत वल जमात और जिसे ताइफ़े मंसूरा कहा जाता। क्यों? इसलिए कि ये बड़े इमाम थे, बड़े आलिम थे, लेकिन इन्होंने क्या कहा? भाई देखो मेरी बात अगर गलत हो तो मेरी बात को रिजेक्ट कर देना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को ले लेना। और यही असल है, यही असल है। अभी मैं खसूसियात का तस्करा आपके सामने करूंगा कि जमात अहले हदीस, मसलक अहले हदीस की खसूसियात क्या हैं। उसमें आप देखें कि किस तरीके से आइम्मा जो थे, आइम्मा अरबा, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफई, इमाम अहमद बिन हम्बल, ये सब अहले हदीस थे, और इन्होंने जो मसला भी निकाला वो कुरान और हदीस के दलाइल से निकाला। आज के लोग क्या करते हैं? हमारे इमाम ने कहा, हमारे इमाम ने कहा, हमारे बड़े ने कहा, हमारे पीर ने कहा, हमारे मुर्शिद ने कहा, और फिर उस पीर, उस इमाम, उस मुर्शिद और उस जो है उस आदमी, बड़े आदमी की बात को लेकर के आगे बढ़ जाते हैं, जबकि हमारा इमाम सिर्फ एक है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ने जिक्र किया, यौमा नदउ कुल्ल अनासिन बिइमामिहिम,
जिस दिन हम तमाम लोगों को उनके इमाम के साथ बुलाएंगे। इमाम इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह लिखते हैं, फीह शरफुल लि असहाबिल हदीस, इसके अंदर शरफ है, मकाम है अहले हदीसों के लिए, इसलिए कि लिअन्न इमामहुम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसलिए कि अहले हदीसों के इमाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो ये चीज़ें हो गई। अगली बात इस हवाले से जो है वो ये कि मसलक अहले हदीस जो है इसकी खसूसियात क्या है, इसकी खसूसियात क्या है, भाई क्यों इस मसलक को अपनाया जाए, क्यों इस मसलक को नजात मिलने वाली है। मैं फैसला नहीं कर रहा कि दीगर तमाम लोगों को जहन्नम में डाल दे, वो अल्लाह का काम है, वो अल्लाह का काम है, लेकिन नजात किस में है, कुरान और हदीस की बातों को अपनाने में, जैसा कि सबसे पहली बात की गई थी। तो मसलक अहले हदीस की खसूसियात क्या है, खसूसियत नंबर एक, दीन की तालीमात को कुरान और हदीस से फहमे सलफ की रोशनी में लेना। दीन की जो भी बात है वो कैसे लेंगे, कुरान की दलील है, हदीस की दलील है, इन दोनों की दलीलों से सलफ ने यानी सहाबा ने, ताबईन ने, तबा ताबईन ने क्या समझा, उन्होंने जो समझा वो हम लेंगे, उसको हम इख्तियार करेंगे, इसके अलावा कोई और क्या कहता है उसकी परवाह नहीं, उसकी परवाह नहीं। कुरान और हदीस को कैसे समझेंगे, सलफ के फहम और उनकी समझ की रोशनी में समझना हमको, ये नहीं कि कोई भी आ रहा है कुछ भी बोल रहा है अपनी तरफ से कुछ भी डाल दे रहा है, नहीं, कुरान और हदीस के दलाइल को सलफ के फहम की रोशनी में समझना, ये मसलक अहले हदीस की खसूसियात में से खसूसियत है। दूसरी खसूसियत, हर हाल में हक पर कायम रहना, हर हाल में हक पर कायम रहना, हर जमाने में। मैंने शुरू में कायद पढ़ी कि एक जमात ऐसी है जो हमेशा हक पर बाकी रहेगी, बाकी दूसरी जमातों को आप देख लें, आज कुछ है कल कुछ है, आज कुछ कह रहे हैं कल कुछ कह रहे हैं, परसों कुछ और कह रहे हैं, ये चीज है। जबकि मसलक अहले हदीस की खसूसियत क्या है कि हर हाल में हक पर कायम रहना, लाख दुश्वारियां, लाख परेशानियां, लाख मुसीबतें, लाख जो है सामने कोई और हालत हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, हर हाल में हक पर बाकी रहना और कुरान और हदीस की बातों से दलाई लखज़ करना, उसी की रोशनी में जिंदगी गुजारना। नंबर तीन, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को लाजिम पकड़ना, ये मसलक अहले हदीस की खसूसियात है। हमारे यहाँ ये नहीं देखा जाता कि हम सिर्फ इमाम बुखारी को लेंगे, सिर्फ फला इमाम को लेंगे, नहीं, इमाम बुखारी की भी कोई बात गलत हो सकती है, इमाम मुस्लिम की भी कोई बात गलत हो सकती है, इमाम अबू हनीफा की भी कोई बात गलत हो सकती है, ठीक है, उनकी गलती को हम छोड़ देंगे, जिसकी बात सही होगी उसकी बात को हम ले लेंगे, जिसकी बात सही होगी। आप देखें इस्तेमाल वाले जेवरात में ज़कात है कि नहीं है, चारों अइम्मा का इख्तिलाफ है, इमाम मालिक, इमाम शाफई, इमाम अहमद बिन हम्बल कहते हैं इस्तेमाल वाले जेवरात में ज़कात नहीं है, इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह कहते हैं इस्तेमाल वाले जेवरात में भी ज़कात है अगर वो निसाब को पहुंच जाए। मसलक अहले हदीस ने क्या किया, तीनों इमामों की बात को रिजेक्ट किया और इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह की बात को लिया। कौन कहता है हम इमाम अबू हनीफा की इज्जत नहीं करते, हम इमाम अबू हनीफा की इज्जत करते हैं, सारे अइम्मा का एहतराम अपनी जगह, सारे अइम्मा की इज्जत अपनी जगह, उनकी इज्जत के साथ हमें खिलवाड़ नहीं करना, जो उन्होंने कहा गलत भी हो सकता है सही भी हो सकता है, उनके गलत को छोड़ देंगे, उनकी सही बात को ले लेंगे और हर सूरत हाल में हम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही बातों पर और आपके ज़रिए से जो हम तक बातें पहुंची है उन बातों को हम इख्तियार करेंगे। मसलक अहले हदीस की खसूसियत ये है कि हर हाल में ये अल्लाह की इताअत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते हैं, जैसा कि अल्लाह ने कहा या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ अर्रसूल व ला तुबतिलु अअमालकुम, ऐ ईमान वालो अल्लाह की इताअत करो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, अगर इन दोनों को छोड़कर किसी और की इताअत करने जाओगे वला तुबतिलु अअमालकुम तो तुम अपने आमाल को बर्बाद कर लोगे। अगली खसूसियत ये है, शिर्क बिदआत खुराफात रसूमों रिवाज से दूर रह करके सिर्फ उन बातों पर अमल करना जो बातें कुरान और हदीस से साबित हैं। हमारे दिल को क्या अच्छा लग रहा है ये हमें नहीं देखना, ये मसलक अहले हदीस का तरीका नहीं है कि हमारे दिल को जो अच्छा लगे वो हम करें। आज देखें कि नाच गाने मुजरा ठुमका न जाने जो है नबी के नाम पर हो रहा है,
नबी के नाम पर, नबी से मोहब्बत के नाम पर, दीन के नाम पर बच्चियों को नचाया जा रहा है, घुमाया जा रहा है और उनको थिरकाया जा रहा है। बाज दफा ये काम स्कूलों में, मदरसों में भी होता है। एक्शन ड्रामे हमारे यहाँ लोग करते हैं, एक्शन ड्रामे हमारे यहाँ लोग करते हैं, जबकि मसलके अहले हदीस की खसूसियत ये शिर्क से दूर रहना है, बिदात से दूर रहना है, हर किस्म के रस्म और रिवाज से अपने आप को दूर रखना है, जर्रा बराबर भी उस चीज़ को इख्तियार नहीं करना है जिस चीज़ की इजाज़त प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं दी है। हमारे यहाँ लोग आसानी से, बड़ी आसानी से कह देते हैं, अरे कर लिया तो चलता है, बर्थडे मना लो क्या जाता है, ये काम कर लो क्या जाता है, ये काम कर लो क्या जाता है। जाता है, क्या जाता है? आपका अमल बर्बाद होता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के आप खिलाफ जाते हैं। ऐसे ही मसलक अहले हदीस की खसूसियत यह है, जैसा कि मैंने ज़िमनन एक जुमला कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई और इनका इमाम नहीं है। बाकी जितने लोग हैं वो सब अपनी जगह अच्छे, नेक, बेहतरीन काम दुनिया में किया, अल्लाह ताला उनको उनके कामों का, बेहतरीन कामों का अज्र देगा, उनकी नेकियों पर उनको सवाब देगा। लेकिन जहां इमाम बनाने की बात आएगी वहां सिर्फ एक इमाम, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्यों? क्यों? इसलिए कि दुनिया में आने वाली हर जात की बात को लिया भी जा सकता है, छोड़ा भी जा सकता है। भाई मैं कोई एक बात आपसे कहूँ, आपको इख्तियार है कि आप मेरी बात को लें या छोड़ दें, लेकिन अगर वो मैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आपसे करूं कि ऐसा नबी ने कहा है, लेकिन आप कहें कि नहीं नहीं जाओ, नबी ने जो कहा है क्या फ़र्क पड़ता है, मैं अपनी मर्जी का काम करूंगा, अल्लाह की तरफ से धमकी सुने कि जो रसूल को अपना इमाम नहीं मानते, नबी को अपना इमाम बनाने के बजाय, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को इख्तियार करने के बजाय किसी और का तरीक़ा इख्तियार करते हैं। अल्लाह ने फरमाया فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ। उन लोगों को डरना चाहिए जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हैं। किस बात से डरना चाहिए? कि कहीं उनके ऊपर कोई फितना ना आ जाए या उन पर कोई अल्लाह की जानिब से दर्दनाक अज़ाब ना आ जाए। तो हर एक की बात को लिया भी जा सकता है, छोड़ा भी जा सकता है, जैसा कि मसलक अहले हदीस का तरीका है। लेकिन जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आ जाएगी वहां सिर्फ और सिर्फ उनकी बात को लिया जाएगा, छोड़ा नहीं जाएगा। वमा आताकुमुर रसूल फखुदू, जो रसूल ने दिया है ले लो, वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और जिससे रसूल ने रोका उससे रुक जाओ। नमाज में नबी का तरीका है रफ़ुल यदैन करना है, नबी का तरीक़ा है सफ़े दुरुस्त करने के लिए कदम से कदम मिलाना है, नबी का तरीक़ा है आमीन कहना है। आम जिंदगी में आप नबी का तरीक़ा देख लें, हमें वही तरीक़े इख्तियार करना है। ये नहीं देखना हमारे फ़लाँ इमाम ने क्या कहा, फ़लाँ बुजुर्ग ने क्या कहा, फ़लाँ वली ने क्या कहा, फ़लाँ पीर और मुर्शिद ने क्या कहा। और एक बात बताऊँ, ये जो इमामों की तरफ ये बातें, इमामों का नाम लेकर के ये बड़े बड़े पगड़ी वाले और ऊँची ऊँची टोपी वाले बयान करते हैं ना, ये जो इमामों का नाम लेकर के, इनमें से अक्सर से जायद बातें इमामों ने कही ही नहीं, इनमें से अक्सर से जायद बातें, बल्कि 90-95% आप कह लीजिए 95% इमामों ने कही ही नहीं है। ये फला ने कहा, बस नाम लेना है। अभी आप इनकी तकरीरें देख लें, हर आए साल, चाहे वो मिलाद का मौका हो, चाहे वो जो है किसी तरह की तकरीब हो किसी और, अभी शबे मेराज आएगी इसी महीने के अंदर, अगले महीने में शबे बरात आएगी, आप देखिए हर मौके पर, इन तमाम तरह के मौके पर जो तकरीरें की जाती हैं, उन सारी तकरीरों में कुछ ना कुछ आए साल इजाफा होता रहता है। क्यों? ये अपने दिमाग से कहते हैं, अपनी मर्जी से कहते हैं, अपने जहन से निकाल करके कहते हैं। ऐसे ही एक और बात यह है कि दीन में सबसे अहम चीज़ अकीदे को सबसे ज़्यादा अहमियत हासिल है। हमारा जो दीन है, इस दीन में बहुत सारी बातें हैं, लेकिन इन तमाम बातों में सबसे ज़्यादा अहमियत किसको हासिल है? अकीदे को। अकीदे को, चाहे अकीदे तौहीद हो, चाहे अकीदे रिसालत हो, चाहे अकीदे आखिरत हो, चाहे बास बादल मौत का अकीदा हो, चाहे कब्र के ताल्लुक से अकीदा हो, जन्नत और जहन्नम का अकीदा हो, किसी भी तरह का अकीदा हो, सबसे ज़्यादा अहमियत दीन की तालीमात में अकीदे को हासिल है, और अकाइद में भी सबसे ज़्यादा अकीदे तौहीद को अहमियत हासिल है। इसीलिए मसलक अहले हदीस की खसूसियात में से खसूसियत ये है कि ये ईमान के ताल्लुक से ज़र्रा बराबर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, समझौता नहीं करते। अल्लाह की बात जहाँ आ जाए तौहीद से ज़र्रा बराबर अपने आप को मोड़ कर न इधर ले जाते हैं, न उधर ले जाते हैं, न आगे न बाएँ न दाएँ न पीछे,
कहीं किसी तरफ नहीं ले जाते। अल्लाह की बात आ गई, आमन्ना वसद्दकना, ये मसलक अहले हदीस की खसूसियात में से खसूसियत। कई एक बातें मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की, बातें इस हवाले से बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन इख्तिसार के साथ जो बातें आपके समझने के लिए थी वो ये सारी बातें मैंने आपके सामने रखी। इसके अलावा भी और बातें हो सकती हैं, लेकिन वो ज़्यादती आपके साथ हो जाएगी। आप तारुफ़ जाने, और अगर सही बात आपको पहचानना है, जानना है, एक बात आपके लिए काफ़ी है, वरना बातें इतनी हैं कि बातें की जाएं, दलाइल का अंबार है, बहुत सारे नसूस है, बहुत सारी दलीलें हैं। समझना हो एक दलील काफ़ी है, न समझना हो तो दलाइल का अंबार भी किसी के लिए काफ़ी नहीं होता। एक आखिरी बात बता करके बात ख़त्म करेंगे, वो ये कि मेरे भाई और बुज़ुर्गों, इस्लामी माँ और बहनों, अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लो, सोचो आप मुसलमान हो तो किसके नाम पर? अल्लाह के नाम पर। किसके नाम पर? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर। लिहाजा आपकी ज़िंदगी में आपके लिए कामयाबी इसी सूरत में है कि आप इन्हीं दोनों को लाजिम पकड़ो, इन्हीं दोनों को लाजिम पकड़ो, एक अल्लाह को, दूसरे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। इसलिए कि इन्हीं दोनों को पकड़ने में, इन्हीं दोनों की इताअत करने में नजात है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नजात उसी को मिलेगी कि जिसने अल्लाह की इताअत की और जिसने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह हम सभी को कुरान और हदीस की बातों को पढ़ने, समझने, उन पर अमल करने, सही अकीदा और सही मनहज को अल्लाह अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में ज़िंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर ज़िंदा रखे, खातिमा हो तो खातिमा बिल खैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का ज़रिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।